हेलो गाइस, तो अभी मैं सुजुकी शोरूम में हूँ और मैं अभी E1 का काम कर रहा हूँ, हुंडई E1। और इसमें प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है अगाड़ी से। जो अगाड़ी का फ्रंट है, फ्रंट से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। तो किस कारण आ रहा है तो मैं आप लोगों को बताऊँगा और आप लोग भी देख सकते हैं। तो किस किस कारण से आवाज़ आता है इसमें मैं आपको बताऊँगा। तो भाई बता, इसमें किन किन कारण से आवाज़ आ रहा है, क्या क्या खोला है? तो सबसे पहले मैं गाड़ी को ट्रायल किया ना। ट्रायल करने के बाद बोल रहा था कि कट कट आवाज़ आ रहा था। तो ट्रायल किए मैं तो हमको भी लगा, मतलब गाड़ी का बहुत कंडीशन खराब था। तो गाड़ी का उछाला, मैं ऊपर ऊपर उठाया, लिफ्ट किए हो, ये हो गया बैरिंग। देखो ये बैरिंग भी हो गया, इसका ये सॉकेट हो गया। काटने के बाद ये स्टिंग, ये एक्सल की आवाज़ आ रहा था। बैरिंग मतलब अगाड़ी का जितना भी है ना, फुल काम हो गया। सस्पेंशन का जैसे कैलिपर में भी ये देखो, ये पूरे ढक था, झजा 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 आवाज़ आ रहा था। देखो आप कहाँ ये गाड़ी बना ठुकाया। इसका मतलब जो होता है ना जंपिंग रड का डिबू, जहाँ पर लगता है उसका ब्रैकेट भी टेढ़ हो गया। अब ये भी सब करेंगे, नेक्स्ट पार्ट में दिखाएंगे। तो गाइज ये है फ्रंट का हब बेरिंग, जो कि आप लोग देख सकते हैं इसमें कितना ढक है। ये देख सकते हैं बहुत ज़्यादा इसमें ढक हो गया है। तो इसका बेरिंग चेंज होगा और आवाज़ भी सुन सकते हैं, आवाज़ सुन सकते हैं, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। तो इसको चेंज करेंगे। और ये है शॉक, और इसका शॉक माउंट चेंज होगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये शॉक माउंट बहुत ही ज़्यादा पल्ले हो चुका है, तो इस शॉक माउंट को चेंज करेंगे। और एक्सल जो है ये काटने पर बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, तो एक्सल का भी एक्सल का रिपेयर करेंगे। और ये है क्लीपर पिन, जो कि क्लीपर पिन बहुत ज़्यादा ढक हो चुका है, इसलिए इसका भी आवाज़ आ रहा है। तो क्लीपर पिन भी चेंज होगा। यहाँ पे दोनों बैरिंग का चेंज करेंगे, क्योंकि दोनों बैरिंग बहुत ज़्यादा गैपिंग हो गया है, यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और इसी सब के कारण आगे से आवाज़ आ रहा था, तो इतना चीज़ खोले हैं और ये सब ही गया है। सब है बैरिंग, शॉक माउंट, एक्सल, क्लीपर पिन, तो ये सब इतना चेंज होगा। ये हुंडई E1 यहाँ पे देख सकते हैं। इसका बॉल ज्वाइनिंग ठीक है, सिर्फ बूट फटा हुआ है, तो बूट को हम लोग चेंज करेंगे। और ये रहा ब्रेक क्लीपर का पैड। यहाँ पे टायरेट ठीक है, टायरेट में कोई दिक्कत नहीं है। लेफ्ट साइड का जो बॉल ज्वाइनिंग है ये ठीक है, इसको चेंज नहीं करना पड़ेगा। जितना दिख रहा है A to Z सबको रिप्लेस करेंगे। इसका शॉक माउंट, हाफ बैरिंग, एक्सल रिपेयर और क्लीपर पिन रिपेयर होगा। तो गाइस बैरिंग प्रेस होकर आ चुका है। अब आप लोग सुन सकते हैं, कोई भी आवाज़ नहीं है बैरिंग में। और ये दूसरा वाला है बैरिंग, यही है पुराना वाला, जो कि हाफ बैरिंग है ये। और यहाँ पे ब्रैकेट भी देख सकते हैं, न्यू आ चुका है। ये टेढ़ हो गया था, इसलिए इसको चेंज कर रहे हैं। और यहाँ पे शॉक माउंट भी आ चुका है हुंडई का, यहाँ पे देख सकते हैं। हुंडई जेन्युइन पार्ट है, 2 पीस मंगाए हैं दोनों शॉक के लिए।